हेलो दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे एमरोडिल एस सिरप के बारे में। इसका जो यूज़ है वो कफ़ का हटाने में किया जाता है। जब हमारी छाती में कफ़ जमा हो जाता है और जिससे हम जब भी खांसी करते हैं तो छाती में से आवाज़ आती है, और जब हमारे गले में बहुत ज़्यादा कफ़ बढ़ जाता है तो हमारे को सांस लेने में तकलीफ़ होती है, तब हम इस सिरप का यूज़ करते हैं। और इस सिरप का यूज़ आप बड़े में और बच्चों में दोनों में कर सकते हैं। बस इसकी जो डोज़ होगी वो बड़ों के हिसाब से 10 ml और बच्चों में 2.5 ml 5 ml तक हो सकती है। और ये एरिस्टो कंपनी की आती है और इसका जो MRP है 36 रुपये। तो एक बार आप इसका यूज़ ज़रूर करें। थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो में।